हेलो डियर स्टूडेंट्स, टुडे आई विल डिस्कस पार्ट वन ऑफ यूनिट सिक्स पी ब्लॉक एलिमेंट्स। तो नाउ डियर स्टूडेंट्स, एज यू नो दैट ये डाइवर्सिटी इन केमिस्ट्री इज द हॉलमार्क ऑफ पी ब्लॉक एलिमेंट्स मैनिफेस्टेड इन देयर एबिलिटी टू रिएक्ट विद द एलिमेंट्स ऑफ एस ब्लॉक, डी ब्लॉक एंड एफ ब्लॉक एलिमेंट्स एज वेल एज विद देयर ओन एलिमेंट्स। दैट इज पी ब्लॉक एलिमेंट्स हैव कैपेबिलिटी टू फॉर्म द बॉन्ड विद द एस ब्लॉक एलिमेंट्स, डी ब्लॉक एलिमेंट्स, एफ ब्लॉक एलिमेंट्स एंड ऑल्सो विथ देयर ओन एलिमेंट्स। दैट्स वाई दे सो diversity in nature. Now dear students, the presence of all the three type of elements, that is metals, metalloids and non-metals, also bring diversification in the chemistry of these elements. That is out of four block, S block, P block, D block and F block elements, only P block contains metals, metalloids and non-metals. Rest of the blocks are basically contains metals. One more thing, in 11th I told you about ki how we decide the S block elements, P block elements, D block elements and F block elements. So about the P block elements, when the last electron enter into the P orbital, so that's why these elements belong to the p orbital. So in this lecture, that means in unit 6, we only discuss about p block elements. Now again dear students, you have to know the general electronic configuration of p block element, that is NH2 np 1 to 6. That means either p orbital contains one electrons, either maximum contains 6 electrons, except helium which have configuration 1s2. The rest of the elements of p block contains either one electron, either 2 electrons, either 3 electrons, either 4, either 5 or 6 electron in p orbital. This you also know that is the capability of p orbitals to have 6 electron. So that's why p block contains 6 group, starting from group 13, group 14, group 15, group 16, group 17 and group 18. But dear students, in class 12th you only have to know from group 15 to group 18. So now dear student, after studying part 1, you will be able to know and explain some basic concept and topics which is helpful in studying p block elements smoothly. These are basically anomalous behavior, that is abnormal behavior of first element of each group in p block element, then its consequences, that means as a result of these anomalous behavior what happened basically, then you have to know about inert pair effect, then Fajan rule, then hydrogen bonding, then how to decide the type of hybridization, and then comparison of bond angles, and lastly I will discuss the shape of some molecules based on BSPR theory, which are the basic requirement of the p block element. So that's why in first lecture I will discuss these topics here. So let us explain about the anomalous behavior. So nowadays students, anomalous behavior, that is also known as abnormal behavior
ऑफ फर्स्ट एलिमेंट ऑफ ईच ग्रुप इन पी ब्लॉक एलिमेंट्स इज एट्रीब्यूटेड ड्यू टू स्मॉल साइज, लार्ज चार्ज बाय रेडियस रेशियो, हाई आयनाइजेशन एंथैल्पी, हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एंड अब्सेंस ऑफ डी ऑर्बिटल इन इट्स बैलेंस शेल। तो दीज आर बेसिकली एनोमलस प्रॉपर्टी, दैट मीन्स द प्रॉपर्टी विच डिफर फ्रॉम द रेस्ट ऑफ मेंबर ऑफ द ग्रुप बाय द फर्स्ट एलिमेंट। सेकेंड, द कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ द एनोमलस बिहेवियर, दैट मीन्स द रिजल्ट ऑफ एनोमलस बिहेवियर। तो हियर द फर्स्ट एलिमेंट इन पी ब्लॉक एलिमेंट्स हैज फोर बैलेंस सेल, दैट इज 1s, 1 2s एंड 3 2p। देयरफॉर द मैक्सिमम कोवेलेंसी ऑफ फर्स्ट एलिमेंट इज लिमिटेड टू 4। दैट मीन्स द फर्स्ट एलिमेंट ऑफ ईच ग्रुप इन पी ब्लॉक मैक्सिमम कैन फॉर्म 4 कोवेलेंट बॉन्ड, बट द अदर एलिमेंट्स ऑफ पी ब्लॉक एलिमेंट्स हैव वैकेंट डी ऑर्बिटल इन देयर बैलेंस सेल, सो दैट्स व्हाई दे कैन फॉर्म कोवेलेंट बॉन्ड ग्रेटर देन 4। तो दिस इज द फर्स्ट कॉन्सिक्वेंसेज। सेकेंड, द फर्स्ट एलिमेंट ऑफ पी ब्लॉक एलिमेंट्स डिस्प्ले अ ग्रेटर एबिलिटी टू फॉर्म पी पाई बॉन्ड। एज आई टोल्ड यू दैट अबाउट द पाई बॉन्ड इज फॉर्म्ड बाय साइड वाइज ओवरलैपिंग, तो ड्यू टू स्मॉल साइज द साइड वाइज ओवरलैपिंग इज टेक प्लेस इन फर्स्ट एलिमेंट ऑफ ईच ग्रुप। दैट मीन्स कार्बन कार्बन कैन फॉर्म मल्टीपल बॉन्ड, सिमिलरली नाइट्रोजन ऑल्सो फॉर्म मल्टीपल बॉन्ड विथ इट सेल्फ एंड अदर एलिमेंट ऑफ स्मॉल साइज दैट इज कार्बन और ऑक्सीजन। तो दिस इज ऑल्सो ए कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ स्मॉल साइज। सो डियर स्टूडेंट्स, वन मोर कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ एनोमलस बिहेवियर, दैट इज द फर्स्ट मेंबर ऑफ पी ब्लॉक एलिमेंट डिस्प्ले ग्रेटर एबिलिटी टू फॉर्म पी पाई बॉन्ड, बट हैवियर मेंबर दैट मीन्स रेस्ट ऑफ द एलिमेंट ऑफ ईच ग्रुप कैन फॉर्म पी पाई डी पाई बॉन्ड विथ ऑक्सीजन। हियर वन एग्जाम्पल्स आर सीन, तो लुक द एग्जाम्पल्स, नाइट्रोजन फॉर्म पी पाई बॉन्ड विद द ऑक्सीजन, बट फॉस्फोरस कैन फॉर्म डी पी पाई बॉन्ड विथ ऑक्सीजन। दैट मीन्स द पाई बॉन्ड फॉर्म्ड बिटवीन पी दैट इज फॉस्फोरस एंड ऑक्सीजन इज बेसिकली डी पाई एंड पी पाई, दैट इज द डी ऑर्बिटल्स ऑफ पी फॉस्फोरस इन्वॉल्व इन पाई बॉन्ड फॉर्मेशन, बट द पी ऑर्बिटल्स ऑफ ऑक्सीजन इन्वॉल्व इन पाई बॉन्ड फॉर्मेशन, तो दैट्स वाई द बॉन्ड इज डी पाई पी पाई। तो दिस इज ओनली हैपन टू द रेस्ट ऑफ द मेंबर्स, नाइट्रोजन डू नॉट फॉर्म डी पाई पी पाई बॉन्ड ड्यू टू अब्सेंस ऑफ डी ऑर्बिटल्स। तो दिस इज ऑल्सो ए कॉन्सिक्वेंस ऑफ एनोमलस बिहेवियर। देन वन मोर कॉन्सिक्वेंस इज फॉर्मेशन ऑफ इंटरमॉलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग विच आर स्ट्रांगर देन अदर इंटरमॉलिकुलर फोर्सेज। तो डियर स्टूडेंट्स, ड्यू टू स्मॉल साइज एंड हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एंड ऑल्सो ड्यू टू प्रेजेंस ऑफ लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ऑन एलिमेंट नाइट्रोजन ऑक्सीजन फ्लोरीन, दीज एलिमेंट्स विन बॉन्डेड टू द हाइड्रोजन आइटम फॉर्म इंटरमॉलिकुलर एच बॉन्डिंग। दिस रिजल्ट इन द हाई मेल्टिंग पॉइंट्स एंड बॉइलिंग पॉइंट ऑफ दीज कंपाउंड्स हैविंग NH OH
आर एफ एच बॉन्ड. तो दिस इज ऑल्सो कॉन्सिक्वेंस ऑफ एनामलस बिहेवियर ऑफ फर्स्ट एलिमेंट ऑफ ईच ग्रुप. तो दीज आर बेसिकली एनामलस बिहेवियर. नाउ डियर स्टूडेंट्स, यू हैव टू नो अबाउट द इनर्ट पेयर इफेक्ट. दिस इफेक्ट ओनली अप्लाई इन द पी ब्लॉक एलिमेंट्स. तो नाउ डियर स्टूडेंट्स, ड्यू टू पुअर शील्डिंग इफेक्ट ऑफ इंटरवेनिंग डी एंड आर एफ इलेक्ट्रॉन्स, द इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इज इंक्रीज्ड. दिस इंक्रीज्ड न्यूक्लियर चार्ज होल्ड द एनएच टू इलेक्ट्रॉन ऑफ आउटर मोस्ट सेल ऑफ हैवियर एलिमेंट्स टू पार्टिसिपेट इन द बॉन्डिंग एंड द टेंडेंसी ऑफ एनएच टू इलेक्ट्रॉन्स टू टेक पार्ट इन द बॉन्डिंग इज मोर एंड मोर रेस्ट्रिक्टेड डाउन द ग्रुप. दैट इज द अनविलिंगनेस ऑफ एनएच टू इलेक्ट्रॉन टू टेक पार्ट इन द बॉन्ड फॉर्मेशन डाउन द ग्रुप इज नोन एज इनर्ट पेयर इफेक्ट. तो नाउ डियर स्टूडेंट्स, व्हाट हैपन बेसिकली हियर, ड्यू टू इनर्ट पेयर इफेक्ट द मोर स्टेबल लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट विच इज टू यूनिट लेस देन हायर ऑक्सीडेशन स्टेट बिकम मोर एंड मोर स्टेबल देन द हायर ऑक्सीडेशन स्टेट. दैट मीन्स डाउन द ग्रुप द स्टेबिलिटी ऑफ हायर ऑक्सीडेशन स्टेट डिक्रीजेज बट द स्टेबिलिटी ऑफ लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट इंक्रीजेज. दिस इज बेसिकली ड्यू टू इनर्ट पेयर इफेक्ट. दैट मीन्स द एनएच टू इलेक्ट्रॉन डू नॉट टेक पार्ट इन द केमिकल कॉम्बिनेशन. दैट्स वाई द लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट स्टेबिलिटी इंक्रीजेज बट हायर स्टेट ऑक्सीडेशन स्टेट डिक्रीजेज डाउन द ग्रुप. फॉर एग्जाम्पल, नाइट्रोजन एंड फॉस्फोरस बोथ फॉर्म प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट विच इज मोर स्टेबल देन प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट. बट फॉर बिस्मत प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट इज मोर स्टेबल देन प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट. दैट मीन्स डाउन द ग्रुप दैट इज नाइट्रोजन फॉस्फोरस आर्सेनिक एंटीमनी बिस्मत. तो डाउन द ग्रुप द स्टेबिलिटी ऑफ प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट इंक्रीजेज बट प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट स्टेबिलिटी डिक्रीजेज डाउन द ग्रुप. तो वन क्वेश्चन मे बी राइजेज कि SO2 एक्ट एज रिड्यूसिंग एजेंट, वाई? तो लुक अबाउट द SO2. इन SO2 सल्फर कंटेंस प्लस फोर चार्ज. दिस यू कैन फाइंड बाय द ऑक्सीडेशन स्टेट मेथड. एच प्लस फोर चार्ज, इट वांट टू इंक्रीज देयर चार्ज टू प्लस सिक्स ड्यू टू मोर स्टेबिलिटी. तो दैट्स वाई इट एक्ट एज रिड्यूसिंग एजेंट. तो आंसर इज ऑल्सो इन टर्म ऑफ इनर्ट पेयर इफेक्ट. तो ड्यू टू इनर्ट पेयर इफेक्ट द स्टेबिलिटी ऑफ सल्फर इज इन प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट. तो दैट्स वाई सल्फर ऑक्सीडाइज इटसेल्फ एंड रिड्यूस अदर एंड हेंस SO2 एक्ट एज रिड्यूसिंग एजेंट. वन मोर क्वेश्चन में भी राइजेज कि बिस्मत पेंटाक्लोराइड दैट इज BiCl5 इज हाईली अनस्टेबल, वाई? तो अगेन सेम आंसर, ड्यू टू इनर्ट पेयर इफेक्ट द बिस्मत इन प्लस फाइव स्टेट इज नॉट स्टेबल, इट्स स्टेबिलिटी इन प्लस थ्री स्टेट. तो दैट्स वाई इट वॉन्ट टू गो इन टू प्लस थ्री स्टेट, हैंस इट इज अनस्टेबल. तो दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन यू कैन सॉल्व बाय द यूजिंग इनर्ट पेयर इफेक्ट. सिमिलरली इन ग्रुप 16 द स्टेबिलिटी ऑफ प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट डिक्रीजेज एंड द स्टेबिलिटी ऑफ प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट इंक्रीजेज डाउन द ग्रुप. तो दिस इज अगेन ड्यू टू इनर्ट पेयर इफेक्ट. तो अगेन आई वॉन्ट टू एक्सप्लेन
द इनर्टफुल इफेक्ट, द अनविलिंगनेस ऑफ एनएच टू इलेक्ट्रॉन टू टेक पार्ट इन द बॉन्ड फॉर्मेशन डाउन द ग्रुप डिक्रीजेज. दैट मीन्स द एनएच टू इलेक्ट्रॉन डू नॉट टेक पार्ट इन द बॉन्ड फॉर्मेशन एंड दिस इज नोन एज इनर्ट पेयर इफेक्ट. तो बाय द यूजिंग इनर्ट पेयर इफेक्ट यू कैन सॉल्व द प्रॉब्लम विच आर बेस्ड ऑन स्टेबिलिटी ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट आइदर रिड्यूसिंग और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट. वन मोर क्वेश्चन मे बी राइजेज कि बिस्मत इन प्लस फाइव स्टेट इज लीस स्टेबल. तो अगेन हियर बिस्मत इन प्लस फाइव स्टेट इज अनस्टेबल ड्यू टू इनर्ट पेयर इफेक्ट. इन बोर्ड एग्जामिनेशंस यू कैन ऑल्सो यूज द टर्म इनर्ट पेयर इफेक्ट टू सॉल्व द आंसर. दैट मीन्स बिस्मत फाइव इज अनस्टेबल ड्यू टू इनर्ट पेयर इफेक्ट. तो दिस टाइप ऑफ आंसर यू कैन पुट इन योर एग्जामिनेशंस. दैट्स वाई इनर्ट पेयर इफेक्ट इज मोर इम्पॉर्टेंट टू लर्निंग द पी ब्लॉक एलिमेंट्स. नाउ डियर स्टूडेंट्स फजान रूल्स. अबाउट दिस रूल्स आई टोल्ड यू इन 11th इन केमिकल बॉन्डिंग चैप्टर्स. हियर आई समराइज दिस रूल विच आर वेरी हेल्पफुल टू अंडरस्टैंडिंग द पी ब्लॉक एलिमेंट्स. तो नाउ अबाउट द फजान रूल्स. दिस रूल इज बेसिकली फॉर पोलराइजेशन. दैट मीन्स द कोवेलेंट कैरेक्टर्स इन एनी कंपाउंड. तो अकॉर्डिंग टू दिस रूल हायर द चार्ज डेंसिटी ऑफ द कैटायंस दैट इज मोर द चार्ज एन कैटायंस ग्रेटर इज इट्स पोलराइजिंग पावर. सिमिलरली द लार्ज साइज ऑफ एन आयन ग्रेटर विल बी इट्स पोलराइजिबिलिटी. तो दैट मीन्स फॉर फजान रूल्स द कैटायन साइज शुड बी स्मॉल बट फॉर एन आयन साइज शुड बी लार्ज. आर यू गेटिंग दिस? तो नाउ डियर स्टूडेंट्स हाउ टू फाइंड द स्मॉल साइज ऑफ कैटायंस. इफ कैटायंस हैव मोर पॉजिटिव चार्जेज इन दैट कंडीशन द साइज ऑफ कैटायंस विल बी मोर एंड मोर स्मॉल. सिमिलरली एन आयन हैविंग मोर नेगेटिव चार्जेज हैव मोर साइजेज. तो दिस रूल गवर्न अबाउट द स्मॉल साइज ऑफ कैटायंस एंड लार्ज साइज ऑफ एनायन. नाउ डियर स्टूडेंट्स आफ्टर नोइंग दिस रूल यू कैन फाइंड द पोलराइजेशन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू कोवेलेंट कैरेक्टर ऑफ एनी कंपाउंड. दैट मीन्स इफ वन क्वेश्चन इज अराइजेज दैट इज NaCl एंड KCl आउट ऑफ बोथ विच आर मोर आयनिक और विच आर मोर कोवेलेंट. तो हियर एनायंस आर सेम तो देन यू हैव टू लुक द साइज ऑफ कैटायंस. नाउ द साइज ऑफ सोडियम आयन एंड साइज ऑफ पोटेशियम आयंस. तो आउट ऑफ बोथ कैटायंस द साइज ऑफ पोटेशियम कैटायंस इज मोर. तो दैट्स वाई इट फॉर्म आयनिक बॉन्ड एंड बट लेस कोवेलेंट बॉन्ड. तो हैंस KCl इज मोर आयनिक एंड NaCl इज मोर कोवेलेंट. सिमिलरली ए PCl5 इज गिवन एंड PCl3 इज गिवन टू यू एंड वन क्वेश्चन अराइजेज आउट ऑफ बोथ विच आर मोर कोवेलेंट. तो नाउ इन PCl5 द चार्ज ऑन फॉस्फोरस इज प्लस फाइव बट इन PCl3 द चार्ज ऑन ClPp इज द चार्ज ऑन फॉस्फोरस इन PCl3 इज प्लस थ्री. तो मोर द पॉजिटिव चार्ज लेस विल बी द साइज ऑफ कैटायंस एंड मोर विल बी द कोवेलेंट कैरेक्टर्स. तो दैट्स वाई PCl5 इज मोर कोवेलेंट देन PCl3. देन मोर द पोलराइजेशन लेस विल बी द मेल्टिंग पॉइंट्स लेस विल बी द बॉइलिंग पॉइंट. देन
tendency to form complex is also depend upon the polarization power. That means more the polarization, more will be tendency to form the complex. One more thing you have to know, which are related to the Fajan rules, that is hydration enthalpy and solvation energy. So that is, more the polarization, more will be the covalent characters and more will be the hydration or solvation energy. So these are basically about the Fajan rules. By knowing the Fajan rules, you can solve so many problems related to the P block elements. Now dear students, next, hydrogen bonding. This is also very important, not only in P block elements, nearly organic chemistry also it will be help you. And solution, I told you that in solution hydrogen bonding also help in formation of solution. So now dear students, when a hydrogen atom is linked to a highly electronegative atom such as fluorine, oxygen and nitrogen, come under the influence of another strongly electronegative atom, then a weak bond is developed between them, which is called hydrogen bond. Basically, these are type of dipolar bond. Next, you have to know that the type of H bonding, it may be intermolecular or intramolecular. Here intermolecular means between two molecules and intra means within one molecules. So that means in intermolecular hydrogen bonding, the water molecules may be form H bonding with the water molecules or ammonia molecules. So this is the basically intermolecular H bonding. But in intramolecular H bonding, a common example is orthonitrophenol. It is a single molecules. Here the H bonding take place between the OH group and NO2 group of same compound. That's why this is known as intramolecular H bonding. One more thing you have to know about the H bonding, application of H bonding. The H bonding basically applied in many areas. Some common areas are association of molecules, as in carboxylic acid. This I also told you, the Wanta factor, that is association of molecules. Ki carboxylic acid, when dissolved in benzene, they form dimers. So this is also due to formation of H bonding. Then dissociation of polar molecules is also happened due to H bonding. Then abnormal melting points and boiling points is also due to H bonding. Then solubility in water of sugar, alcohol is also due to formation of H bonding. One more thing you have to know, that if ammonia is given to you and phosphine is given to you, and one question arises, out of both which have more melting points and boiling points, in that conditions you think about the H bonding. The ammonia can form H bond due to more electronegativity and small size of nitrogen. That's why the molecules of ammonia after joining H bond have more boiling points. So that is, the boiling points of ammonia is more than phosphine PS3. This is due to intermolecular H bonding. Your answer is like this, ammonia have more boiling point due to H bonding. So these are basically some points which are benefited in learning this chapter, and also very important topics which are also used in so many chapters, that is hydrogen bonding.
वन मोर क्वेश्चन मे बी राइज कि आउट ऑफ वाटर एंड H2S विच हैव मोर बॉइलिंग पॉइंट. फिर अगेन द आंसर इज वाटर ड्यू टू मोर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ ऑक्सीजन एटम एंड स्मॉल साइज ऑफ ऑक्सीजन एटम इट फॉर्म H बॉन्डिंग. तो दैट्स वाई द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर इज मोर देन H2S. वन मोर क्वेश्चन मे बी राइजेज कि वाटर इज इन द फॉर्म ऑफ लिक्विड बट H2S इज इन द फॉर्म ऑफ गैस. तो अगेन यू कैन यूज हाइड्रोजन बॉन्डिंग. तो दैट मीन्स वाटर ड्यू टू H बॉन्डिंग दैट मीन्स मोर इंट्रैक्शंस आर कम इन टू लिक्विड स्टेट बट H2S आर प्रेजेंट इन गैस स्टेट. तो दैट मीन्स यू कैन यूज हाइड्रोजन बॉन्डिंग इन केस ऑफ सॉल्युबिलिटी इन केस ऑफ बॉइलिंग पॉइंट मेल्टिंग पॉइंट्स इन केस ऑफ एसोसिएशन ऑफ मॉलिक्यूल्स इन केस ऑफ डिसोसिएशन ऑफ मॉलिक्यूल्स ऑल्सो इन केस ऑफ विस्कोसिटी. वन मोर क्वेश्चन मे बी राइजेज आउट ऑफ वाटर एंड ग्लिसरीन विच आर मोर विस्कस इन दैट कंडीशन ग्लिसरीन इज मोर विस्कस देन वाटर ड्यू टू इंटर मॉलिकुलर H बॉन्डिंग. वन मोर क्वेश्चन मे बी राइजेज रिलेटेड टू हाइड्रोजन बॉन्डिंग दैट मीन्स वोलेटाइल नेचर आउट ऑफ वाटर एंड एल्कोहल विच आर मोर वोलेटाइल. वोलेटाइल मीन्स टेंडेंसी टू फॉर्म वेपर. तो हियर डियर स्टूडेंट्स जस्ट यू हैव टू नो दैट द H बॉन्डिंग इन केस ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स इज मोर देन H बॉन्डिंग इन केस ऑफ एल्कोहल. तो दैट्स वाई मोर द बॉन्डिंग दैट मीन मोर द इंटर मॉलिकुलर फोर्स ऑफ इंट्रैक्शन लेस विल बी द फॉर्मेशन ऑफ वेपर. तो दैट्स वाई वाटर इज लेस वोलेटाइल देन एल्कोहल. दिस इज अगेन ड्यू टू H बॉन्डिंग. तो आर यू गेटिंग दिस. तो डियर स्टूडेंट्स फोकस अबाउट द H बॉन्डिंग. दिस आई ऑल्सो डिस्कस इन डिटेल इन क्लास 11. तो टेक द केमिकल बॉन्डिंग कॉपी अगेन एंड रीड ऑल द बॉन्डिंग्स एंड इंट्रैक्शन प्रॉपरली विच इज हेल्पफुल इन अंडरस्टैंडिंग द पी ब्लॉक चैप्टर ऑल्सो. तो नाउ डियर स्टूडेंट्स द नेक्स्ट टॉपिक विच यू हैव टू नो दैट कि हाउ टू डिसाइड द टाइप ऑफ हाइब्रिडाइजेशन. तो फर्स्ट मेथड इन टाइप ऑफ हाइब्रिडाइजेशन. तो टाइप ऑफ हाइब्रिडाइजेशन इक्वल टू नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड्स प्लस नंबर ऑफ लोन पेयर्स. दैट मीन्स इफ यू वॉन्ट टू नो द हाइब्रिडाइजेशन ऑफ अमोनिया तो द फॉर्मूला ऑफ अमोनिया इज NH3. नाउ यू नो दैट अमोनिया कंटेन्स वन लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स ऑन नाइट्रोजन एटम. तो हियर अमोनिया फॉर्म थ्री सिग्मा बॉन्ड बाय द H एटम एंड वन लोन पेयर ऑन नाइट्रोजन एटम. तो दैट मीन्स 3 + 1 = 4. तो दैट मीन्स द हाइब्रिडाइजेशन इज sp3. दैट इज इफ टोटल सिग्मा बॉन्ड प्लस लोन पेयर इज कम 2 तो sp हाइब्रिडाइजेशन. इफ कम 3 sp2 हाइब्रिडाइजेशन. कम 4 sp3 हाइब्रिडाइजेशन. इफ कम 5 sp3d हाइब्रिडाइजेशन. तो बाय दिस वे यू कैन फाइंड द टाइप ऑफ हाइब्रिडाइजेशन. वन मोर मेथड हियर डिस्कस हियर फार्मूला आर गिवन H इक्वल टू हाफ v प्लस m माइनस c प्लस a. हियर H इज नंबर ऑफ हाइब्रिड ऑर्बिटल्स इन्वॉल्व इन द हाइब्रिडाइजेशन विच नेमली मे बी 2, 3, 4. हेंस द नेचर ऑफ हाइब्रिडाइजेशन विल बी sp sp2 sp3 etc रेस्पेक्टिवली बीच वैलेंस इलेक्ट्रॉन नंबर ऑफ सेंट्रल एटम m इक्वल टू नंबर ऑफ मोनोवैलेंट एटम. मोनोवैलेंट एटम मीन्स दोज एटम्स विच हैव वैलेंसी 1 दैट इज हाइड्रोजन Cl बट नॉट ऑक्सीजन. इट इज अ डाइवैलेंट एटम फ्लोरीन हाइड्रोजन
क्लोरीन, दीज आर मोनोवेलेंट एटम। नाइट्रोजन इज ऑल्सो ट्राइवेलेंट एटम। तो हियर यू हैव टू पुट ओनली द नंबर ऑफ मोनोवेलेंट एटम। सीज चार्ज ऑन कैटायन इक्वल टू चार्ज ऑन एनायन। तो नाउ फॉर एग्जाम्पल इफ वन क्वेश्चन इज गिवन टू यू PCl5 एंड यू टू फाइंड द हाइब्रिडाइजेशन, तो नाउ यू हैव टू राइट H इक्वल टू हाफ, हियर द बैलेंस इलेक्ट्रॉन इन p ऑर्बिटल इज 5 प्लस हाउ मेनी एटम्स आर अटैच इन PCl5 5, दैट इज द 5 सिल एटम अटैच विच आर मोनोवेलेंट। तो 5 प्लस 5 इक्वल टू 10 माइनस एनी चार्ज, दैट मीन्स एनी कैटायंस नो कैटायंस तो 0 प्लस एनी एनायंस नो एनायंस 0। तो नाउ वी गेट हाफ इंटू 10 दैट इज 5। तो दैट मीन्स द हाइब्रिडाइजेशन ऑफ PCl5 इज sp3d। तो लाइक दिस यू कैन कैलकुलेट द हाइब्रिडाइजेशन आइदर बाय नोइंग द सिग्मा बॉन्ड प्लस लोन पेयर आर नेगेटिव चार्ज आर बाय द यूजिंग दिस फार्मूला। तो दीज आर हेल्पफुल टू फाइंडिंग द हाइब्रिडाइजेशन ऑफ मॉलिक्यूल्स। वन मोर एग्जाम्पल्स यू कैन टेक NH4+। तो नाउ यू हैव टू फाइंड द हाइब्रिडाइजेशन ऑफ NH4+। तो अगेन H इक्वल टू हाफ बैलेंसल इलेक्ट्रॉन्स इन नाइट्रोजन इज 5 प्लस मोनोवेलेंट एटम दैट इज H इज मोनोवेलेंट एटम एंड हाउ मेनी टाइम्स 4। तो दैट्स वाई 5 प्लस 4 इक्वल टू 9 माइनस C, C इज हियर कैटायंस, तो कैटायंस चार्ज इज 1। तो दैट्स वाई वी पुट 1 प्लस एनायन नो एनायंस इज देयर। तो दैट्स वाई नाउ वी गेट हाफ 9 माइनस 1 दैट इज हाफ इंटू 8 दैट इज 4। तो नाउ द हाइब्रिडाइजेशन ऑफ NH4 प्लस H sp3। तो बाय दिस वे यू कैन कैलकुलेट द हाइब्रिडाइजेशन ऑफ गिवन मॉलिक्यूल्स। वन मोर एग्जाम्पल यू कैन टेक इन PCl6-। तो नाउ डियर स्टूडेंट्स अगेन P बैलेंसल 5, हाउ मेनी मोनोवेलेंट एटम आर अटैच 6। तो 5 प्लस 6 माइनस कैटायन नो प्लस एनायन 1, तो माइनस सी प्लस 1। तो दैट मीन्स यू गेट 5 प्लस 6 प्लस 1 12 डिवाइड बाय 2 दैट इज 6। तो नाउ द हाइब्रिडाइजेशन ऑफ PCl6- इज sp3d2। तो लाइक दिस यू कैन कैलकुलेट द हाइब्रिडाइजेशन ऑफ सो मेनी मॉलिक्यूल्स गिवन टू यू। तो दिस इज ऑल्सो यूजफुल इन दिस चैप्टर। नाउ डियर स्टूडेंट्स लास्टली आई विल टॉक अबाउट द सेकेंड लास्ट दैट इज कंपेरिजन ऑफ बॉन्ड एंगल। तो लुक द कंडीशंस हाउ यू कैन कंपेयर द बॉन्ड एंगल्स बिटवीन द डिफरेंट टाइप ऑफ मॉलिक्यूल्स गिवन टू यू। तो सम रूल्स यू हैव टू नो दैट इन केस ऑफ सेंट्रल एटम हैविंग डिफरेंट हाइब्रिडाइजेशन देन इट कैन बी कंपेयर्ड। हियर sp द शेप लीनियर, sp2 द शेप इज ट्राइगोनल प्लेनर एंड sp3 टेट्राहेड्रल। दैट मीन्स द सेंट्रल एटम हैव डिफरेंट हाइब्रिडाइजेशन। इन दैट कंडीशन मोर द परसेंटेज इज करेक्टर मोर विल बी द बॉन्ड एंगल। तो दैट मीन्स द sp हैव 50% इज करेक्टर, तो दैट्स वाई इट्स शेप इज लीनियर एंड द बॉन्ड एंगल इज 180। इन sp2 द परसेंटेज इज करेक्टर आर 33%, तो दैट्स वाई द शेप ऑफ sp2 इज ट्राइगोनल प्लेनर एंड द एंगल इज 120 degree। इन केस ऑफ sp3 25% इज करेक्टर्स आर देयर, द शेप इज टेट्राहेड्रल एंड द बॉन्ड एंगल इज 109 degree 28 minutes। तो दैट मीन्स डिफरेंट हाइब्रिडाइजेशन हैव डिफरेंट बॉन्ड एंगल्स। तो मोर द एस करेक्टर मोर विल बी द बॉन्ड एंगल। तो बाय दिस वे यू कैन कंपेयर द बॉन्ड एंगल बिटवीन डिफरेंट टाइप डिफरेंट हाइब्रिडाइज एटम इन द मॉलिक्यूल्स। देन इफ सेम हाइब्रिडाइजेशन
but different central atom, then bond angle would be more of the molecules in which central atom is more electronegative. That is, if you have given water molecules and H2S molecules, so here look the hybridization of oxygen and sulfur are more, to both are same, that is sp3, but the bond angles is more for water. So here you have to look that the central atom, if more electronegative and the surroundings are same, in that condition the more the electronegativity of atom, more will be the bond angles. So that's why water have more bond angle than H2S. Here the electronegativity of oxygen is more than sulfur, so that's why this have more bond angles. Similarly, nitrogen, that means in ammonia and phosphine, ammonia have more bond angles due to more electronegativity of nitrogen atom. So by this way you can also find the hybridization of different molecules. One more points you have to know, that if the central atom, CA here means central atom, is same and the bonded atom different, then bond angles increases as the attached atom size increases. That is, if one examples are given to you, that means out of BCl3 and BF3 which have more bond angles, so here central atom is same, that is boron, but the surrounding atom, that is Cl and F, are different. Here the size of Cl is more than fluorine, so that's why the bond angle of BCl3 is more than BF3. One more thing you have to note it down, that the more the electronegativity of surrounding atom, less will be the bond angle of that molecules. So by this way you can find the bond angle of different molecules. One more thing you have to know, that the more the lone pair of central atom, less will be the bond angles. That means you have taken the example of CH4, ammonia and water molecules. So CH4 is sp3 hybridized, ammonia is also sp3 hybridized, and water is also sp3 hybridized, but a central atom of carbon have no lone pair. Central atom in ammonia, that is nitrogen, contains one lone pair, and in water contains two lone pair. So more the lone pairs, less will be the bond angles. So by this way you can also compare the bond angles of different molecules. So this is also very important for examination point of view and also for competition point of view. Now dear students, lastly I will discuss the shape of molecules based on BSPR theory. So look the condition: total number of hybrid orbitals 2, number of bond pair 2, number of unpaired, that is unshared pair, that is lone pair 0. So the general formula AB2 and the type of hybridization SP and the stereochemical formula BAB, that is linear. The common example is BCl2. Then total number of hybrid orbitals 3, number of bond pair 3, lone pair 0, general formula AB3, the type of hybridization sp2, the shape is trigonal. The common example is BCl3 BF3. These are the common examples. Then number of orbital 3, total number of bond pair 2, but one lone pair 1, but number of lone pair is 1. So now again the hybridization is sp2, 2 sigma bond plus 1 lone pair, again sp2 hybridization, but the shape is changed. Now the shape become bent shape or angular shape. The common example is O3, ozone. Then again, if total number of hybrid orbital 4, so this gives the sp3 hybridization. Here the bond pair is 4 and lone pair 0. So the shape is exactly tetrahedral. The common example is CH4, CCl4. If 4 hybrid orbitals contains 3 bond pairs and 1 lone pair electrons, in that condition again same hybridization sp3, but the shape is changed. This shape becomes trigonal pyramidal and the common example is ammonia. So by this way dear students, you can find the hybridization, you can
नो अबाउट द बॉइलिंग पॉइंट्स मेल्टिंग पॉइंट्स, यू कैन नो अबाउट द फॉर्मेशन ऑफ पाई बॉन्ड, पी पाई ओवरलैपिंग, डी पाई पी पाई ओवरलैपिंग बाय यूजिंग द एनोमलस प्रॉपर्टी ऑफ पी ब्लॉक एलिमेंट्स. तो दीज टॉपिक्स विल बी हेल्पफुल इन अंडरस्टैंडिंग द चैप्टर पी ब्लॉक वेरी स्मूथली. तो दैट्स वाई डियर स्टूडेंट्स टेक द हेल्प ऑफ पीपीटी वीडियो एंड ऑल्सो द चैप्टर 4 केमिकल बॉन्डिंग आई हैव गिवन द होल चैप्टर इन द फॉर्म ऑफ नोट. तो दैट्स वाई टेक द क्लास फॉर कॉपी फ्रॉम 11th एंड रीड ऑल्सो केमिकल बॉन्डिंग चैप्टर प्रॉपरली एंड दिस सी द पीपीटी वीडियो अगेन प्रॉपरली अगेन एंड अगेन प्रॉपरली सो डैट यू कैन अंडरस्टैंड द गिवन कॉन्सेप्ट हियर विच आर हेल्पफुल इन द फर्दर चैप्टर्स यू हैव टू नो. तो नो डियर स्टूडेंट्स डू ऑल वर्क इन क्लास वर्क कॉपी प्रिपेयर अ नोट विद द हेल्प ऑफ पीपीटी वीडियो. स्टे सेफ स्टे हेल्दी एंड कीप लर्निंग. थैंक यू डियर.